फैक्ट नंबर 1, जंगल का राजा शेर को कहा जाता है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगा कि 90% शिकार शेर नहीं बल्कि शेरनियां करती है। फैक्ट नंबर 2, स्तनधारी जीव में रक्त का सबसे अधिक तापमान बकरी का होता है। इसका औसतन तापमान 39 डिग्री सेल्सियस होता है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे तेज तैरने वाली मछली सेलफिश को कहा जाता है। इसका स्पीड लगभग 109 किलोमीटर पर आवर होता है। फैक्ट नंबर 4, दुनिया का सबसे खूबसूरत हाथी मीट एंडो को कहा जाता है। फैक्ट नंबर 5, दुनिया के 80% बाघ भारत में पाए जाते हैं।